उिल्ला है मैं शैतान रजीम बिस्मिल्लामान रहीम आई सी ए टी वी कैनडा के प्रोग्राम आपकी आवाज में शामद थे नाजरन जिस तरह आप जानते हैं कि हम किसी एक ऐसी शख्सियत को जहमत देते हैं जिनकी सलाहियतों से जिनके काम से और जिनकी कोशिशों से हम आप तमाम लोगों को भी आगाह कर सकें जिनकी खदम्त जो दुनिया भर में फैली हुई हैं वो भी आपके इल्म में आए और उनके बात से हम और आप आज हमारे मेहमान हैं पाकिस्तान से हमारे बहुत ही मेहरबान दोस्त डॉक्टर कलाम साहब डॉक्टर कलाम साहब का तारुफ मैं क्या कराऊँ कि वो अपनी मिसाल आप हैं एक इंतहाई समाजी शख्सियत वैसे तो वो ईएनटी एन टी सर्जन है ए एन टी स्पेशलिस्ट है ए एन टी के हवाले से बहुत बड़ा नाम और मुकाम रखते हैं लेकिन समाजी हवालों से भी उनकी एक शख्सियत बिल्कुल मनफरद शख्सियत है वो लाइन्स क्लब के गवर्नर रहे हैं में शिरकत श्रिक, करते रहे हैं में समाजी हवाले से और पाकिस्तान में भी समाजी कामों में पढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं उनका एक मेडिकल सेंटर मरीम लाइंस मेडिकल सेंटर शाह फसल कॉलोनी कराची में खदमत कर रहा है बेशुमार लोग वहाँ से फायदे उठा रहे हैं सालाना उनके जो और काम है मैंने बहुत सारी चीजें देखी है उनकी जिसमें वो जो अंजाम दे रहे हैं वो बिलाशुबा काबिल सत्य मेरी दरख्वास्त आज तये हैं डॉक्टर साहब आपको थैंक यू शुक्रिया डॉक्टर साहब हम आपसे कुछ मालूम देना चाहेंगे कि इस पर जो दुनिया भर में कोविड के हवाले से मामला चल रहे हैं पूरी दुनिया इस वबा का शिकार है और दुनिया भर में लोग डॉक्टर्स भी इसका शिकार हुए हैं पैरामेडिकल स्टाफ भी इसका शिकार हुए हैं और तो दुनिया भर में एक अजीब सूरत हाल चल जो कंट्रोल नहीं हो पा रही किसी भी सूरत में एक तो आप पहले सबसे पहले ये बताएं कि इस वक्त पाकिस्तान में क्या सूरत हाल है कोविड के हवाले से और पाकिस्तान के लोग इसको किस अंदाज में देखते हैं जी डॉक्टर साहब पाकिस्तान में कोविड जो है बहुत तेज़ी से फैला बहुत सारे हमारे अज़ीज़ दोस्त हमारे साथ जो काम करते थे डॉक्टर्स पैरामेडिकल स्टाफ, इसका शिकार हुए और ऐसे लोग खूस जो पहले से किसी ब्लड प्रेशर शुगर या इस तरह की बीमारियों का शिकार रहे उन पे यह कोरोना का हमला या इसकी कॉम्प्लिकेशंस बहुत ज़्यादा हुई और देखते ही देखते दो तीन रोज चार रोज के अंदर वो उनका इंतकाल हो गया तो हमने बहुत सारे अपने करीबी दोस्त अपने साथ काम करने वाले डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ जो कल तक हमारे साथ शामिल थे शरीक थे हंसते बसते लोग मनो तले जास होए ये एक ऐसी वबा है ये एक ऐसी अनप्रडिक्टेबल चीज़ है कि आप नहीं कह सकते हमारे एक दोस्त और कुलीग वहीं शाहल वाले सेंटर में हमारे साथ काम करते थे डायबिटिक थे हाइपरटेंसिव थे दोनों वैक्सीन के शॉट उन्होंने लगवाए हुए थे डॉक्टर सईद अख्तर आपकी मुलाकात यकन हुई होगी शरना से और देखते ही देखते चार पांच रोज के अंदर उनकी डेथ हो गई कोविड की वजह से कोविड के सिम्टम्स जो है ना या कॉम्प्लिकेशंस बहुत मुश्किल है क्योंकि हर कोविड की जो जीनो है या हर किस्म जो है कोविड की वो मुख्तलिफ़ मरीजों के ऊपर मुख्तलिफ के साथ नमदार होती है बच्चे यकीन घर से बाहर जाते हैं बूढ़े वालदे घर के अंदर हैं तो वो बच्चे जब बाहर से कोविड लेकर आते हैं घर में तो उस नौजवान नस्ल को उसकी अलामत इतनी ज़्यादा जाहिर नहीं होती लेकिन जब वो अपने बूढ़े वालदेन को जो शुगर ब्लड प्रेशर या किसी बीमारी के शिकार हैं जिनकी क़वत मुदाफ़त खासी कम है उनको जब कोविड होता है तो फिर वो जान के लाले पड़ जाते हैं पाकिस्तान के अंदर जब हुकूमत ने मुख्तलफ मरल के ऊपर वैक्सीन लगवाने के लिए कौम को मजबूर किया मैं मजबूर का लफ्ज इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ कि जब ये कहा गया जी मोबाइल फोन की सिम बंद कर दी जाएगी तो उसके अगले रोज क्योंकि पाकिस्तान में मोबाइल फोन के बहुत बड़े यूजर्स बहुत बड़ी तादाद में इसके इस्तेमाल करने वाले लोग हैं तो एकदम से जेना उन सेंटर्स के ऊपर जहां वैक्सीन लगनी है इसका रश बढ़ा लेकिन जहां तक कौम को आगाही और शुरू के हवाले से वॉल्टली अगर लोग जाके वैक्सीन लगवाएं तो उस हवाले से जेना जिसको कहते हैं कि जी आप रज़ाकारा तौर पे खुद जाके इसकी आगाही को देखते हुए इस मर्ज़ की शिद्दत को देखते हुए इस वबा की शिद्दत को देखते हुए वैक्सीन लगवाए तो उनकी तादाद बहुत कम है बामुश्क मैं कहता हूँ कि दस फीसद लोग होंगे बाकी ट्वेंटी फाइव थर्टी परसेंट लोग वो हैं जिनको पता है कि जी जहाज़ में नहीं बैठने देंगे ट्रेन में नहीं बैठने देंगे बस में नहीं बैठने देंगे मोबाइल की सिम बंद हो जाएगी तो ज़्यादातर तादाद जो है ना उन लोगों की है जो वैक्सीन जैना लगवा रहे हैं बहालत मजबूरी बहुत बड़ी तादाद हमारे पास मरीजों की ऐसी आती है जिनको अलामत होती हैं कोरोना की लेकिन उसके बावजूद जब उनसे पूछा पूछता हूं मैं कि भाई आपने वैक्सीनेशन करवाई अरे नहीं डॉक्टर साहब हमने तो नहीं करवाई क्यों तरह तरह की अफवाहें जो सोशल मीडिया पे मुख्तलिफ मुलों के और मख्तलि इलाके के मुख्तलिफ अफराद के फैलाने की वजह से सोशल मीडिया पे तो लोग कहते हैं कि जी वैक्सीन जाना एक साजिश है वैक्सीन ये है वैक्सीन वो है तो सबसे बड़ी चीज़ जो मैंने महसूस की वो लोगों में शौर और आगाही पैदा करने के लिए कुछ मुहिम चलाई जाए ऐसी कि इस खतरनाक मर्ज के वबा पे बनवाी तौर पे काबू पाने के लिए ये चीज़ बहुत ज़रूरी है जिस तरह आप पोलियो की मुहिम के लिए पूरी दुनिया से पोलियो के खात्मे के लिए आप मुहिम चला रहे हैं ऐसे ही आप इसके लिए भी पाकिस्तान में मुहिम चलाएं और इसी तरीके से हम इस बैनवामी वबा पे काबू पा सकेंगे चेचक की वबा उस पर काबू पाने में तकरीबन सौ साल लगे थे तो दुनिया से हम चेचक को ख़त्म कर सके तो इसी तरीके से ये अपनी शक्ल अपनी नस्ल अपना रंग तब्दील कर करके बनी नौ इंसान के लिए खतरात का बाइस बनता रहेगा सबसे ज्यादा जरूरी है शूर और आगाही इसके लिए वो लोगों में उजागर करना है बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आप ये समझते हैं कि जो वैक्सीन इस वक्त इस्तेमाल हो रही है पूरी तो दुनिया में और खासतौर तो पर पाकिस्तान में वो बहुत जरूरी है उन लोगों के लिए जो ज्यादा उम्र के लोग हैं या तमाम लोगों के लिए वो जरूरी है कि वो वैक्सीन लाजमी लगना क्योंकि इस वक्त मुख्तलिफ अकसाम है वैक्सीन की भी जो आ रही है और मुख्तलिफ दुनिया के मुख्तलिमालिक में ये शराय लगा दी है किसी मुल्क में किसी वैक्सीन को एक्सेप्ट करते हैं किसी मुल्क में किसी वैक्सीन को तो आप क्या समझते हैं कि कौन सी वैक्सीन ऐसी है जिसको लगवाना लाजमी देखें इसके वैक्सीन जो है नो बहुत ज्यादा उजलत में जै न हर मुल्क में और हर फार्मास ने हर रिसर्च करने वाली कंपनी ने बहुत ज़्यादा उजलत में बनाई बहुत सारे जैना अभी तक इसके इफेक्ट्स और साइड इफेक्ट अभी तक जना वो मेडिकल साइंस की नज़रों से उझल है इसके बहुत सारी जना इसकी खूस अफ़ादियत जो है उसके बारे में अभी तक मेडिकल साइंस को इतना नहीं पता है कि आया ये वैक्सीन इस मखसूस जना कोरोना वायरस के लिए कितनी अफेक्टिव है इसके लिए मुख्तलिफ़ इलाक़ों से डेटा जमा किए जा रहे हैं वैक्सीन आमतौर से जो डेवलप की जाती है वो सालों की रिसर्च के बाद डेवलप की जाती है ना कि आप दिनों में और महीनों में आप इमरजेंसी में वैक्सीन ले आए तो उसके बाद उसके जो साइड इफेक्ट्स हैं उसके साइड इफेक्ट्स को देखते हुए मद्देनजर रखते हुए बहुत सारे के अंदर कुछ वैक्सीन जो है ना उन्होंने विड्रा कर ली उसके साइड इफ़ेक्ट्स को देखते हुए तो इसी तरीके से जब वैक्सीन के साइड इफेक्ट्स के बारे में एक आम आदमी को पता चलता है तो वो फिर लगवाने से उसको अवॉइड करता है वो चीज़ें उसकी राह में माने होती हैं कि जी वैक्सीन लगने से फला को देखो खून जम गया दिमाग के अंदर उसको फालिश का अटैक हो गया उसको दिल का अटैक हो गया आपको एस्प्रीन की गोली जिंदगी भर खानी पड़ती है तो ये सारी वो चीज़ें हैं जिसके बारे में अभी हम एक तरह से एवोल्यूशन के फेज के अंदर है वैक्सीन के हवाले से भी और इस एक नई बीमारी जो बनी नौ इंसान को लाक है पूरी दुनिया में अभी तक मेडिकल साइंस इसकी बहुत सारी चीजें नई दरियाफ्त कर रही अभी तक हम इसको पूरी तरह समझ नहीं पाए नतीजतन इसके लिए मुस्तनद कोई इलाज अभी तक ना दरियाफ्त हुआ है लेकिन वैक्सीनेशन से कहते हैं कि जी आपको एक हद तक तो प्रोटेक्शन है आपने एक डोज लगवाई आपने दो डोज लगवाई एक साल गुजर गया तो अब बहुत सारे इदारे और बहुत सारे मेडिकल रिसर्च करने वाले वो बूस्टर डोज की बात कर रहे हैं तो बात सारी यह है कि इस तरीके से वैक्सीन बनाने वालों का कारोबार तो खूब चमका लेकिन बाकी कारोबार जो है ना दुनिया के वो बेतहाशा मुतासर हुए लोगों के माशी हालात मुल्कों के माशी हालात बहुत खराब हुए इस कोविड की वबाद की वजह से तो वैक्सीन इसके अंदर जो भी मैसर है आपको मुस्तनद वैक्सीन है एक मखसूस दर्जा हरारत पे अगर रखी गई है तो आप कोई भी वैक्सीन हो जरूर लगवाएं हम लोग जना यकी मेडिकल डॉक्टर्स जो हैं वो इस बात के फेवर में और शिद्दत के साथ अपने मरीजों को कहते हैं कि जी आप वैक्सीन कौन सी लग रही है लगवाएं जरूर एटी परसेंट सिक्सटी परसेंट सेवेंटी परसेंट नाइन्टी परसेंट इस कवरेज के ऊपर ना जाएं अगर आपको वो 70 भी प्रोटेक्शन दे दे रही है, दे रही है है तो आप नहीं ये बात तो समझ में आती है कि जिस तरह आपने पहले कहा था मुख्त वैक्सीन के मुख्त होते हैं क्योंकि हर आदमी का जिसमें नहीं है हर एक नहीं है, लोगों को है लेकिन उसके बावजूद जब कोई शख्स वैक्सीन नहीं लगवाना चाहता उसको गवर्नमेंट प्रेशर करती है नहीं जी आपने वैक्सीन लाजमी है, कर देंगे, नहीं हो सकती है करें कि आप अपनी मर्जी से लगवा रहे हैं और इसके जो नुकसान होंगे उसके आप जिम्मेदार है तो ये एक अजीब सी सूरत हाल नहीं है कि आप प्रेशराइज करके उसको लेके जाए उस वैक्सीन सेंटर में और जब वो लगाने में तैयार हो तो वहां आप उससे लिखवाएं कि इससे जो नुकसान होगा उसके आप जिम्मेदार हैं

क्योंकि हमें वैक्सीन की माहियत का उसकी साख का पता है कि ये किस तरह की आर वैक्सीन है या फिर किस तरह की इसकी माहियत है हमें पता है लेकिन बहुत सारे मरीज मैंने देखा जो वैक्सीन लगवाने के लिए वहाँ हॉल में बैठे हुए थे वो बहुत ज्यादा खौफजदा और डरे हुए थे तो जब आप इस तरह के फॉर्म के ऊपर या प्रोफामा पे साइन करवाएंगे यकीन माने मैं ऐसी तौर पे समझता हूँ कि अगर आपने 10 लाख लोगों को वैक्सीन लगाई और किसी एक मरीज को अगर उसके किसी जुज की वजह से अगर कोई थोड़ा बहुत रिएक्शन हुआ तो आप ये सोचें कि इतनी बड़ी तादाद को तो आपने वैक्सीन लगा के उससे बचा लिया दूसरी चीज मैंने इब्तः में शुब आपसे कही थी कि अभी इस चीज के बारे में इस वायरस की जो जो इन्फेक्ट करने की है इस बीमारी के बारे में अभी साइंस दरियाफ्त कर रही है कर नहीं चुकी है अभी तक हम इस वायरस की मुख्तलि बदल बदल के कहीं डेल्टा वेरियंट आ रहा है कहीं वेरियंट आ रहा है मुख्तलिट आ रहे हैं इसके तो अभी तक इसको सही तरह से दरिया नहीं कर सकती और यकीन कर भी नहीं सकेगी इसमें सालों लगेंगे कितने नुकसान है हो सकता है आने वाले वक्तों में साइंस इसके लिए कोई इस तरह की वैक्सीन ईजाद कर ले जिससे आपको हंड्रेड परसेंट इसे प्रोटेक्शन मिल जाए जैसे पोलियो के वायरस हैं पोलियो की वैक्सीन है औरल पोलियो वैक्सीन है उसे आपको मुकम्मल तौर से जो पोलियो के खिलाफ आपको जो है दीवार आपकी लेकिन इस पोलियो की वैक्सीन को भी डेवलप करने में या बनाने में या उसकी एफिकेसी आ, को चेक सालों लगे जैसे आपको मैं एक मिसाल देता हूँ कि हज और उम्र के मौके पे जी। जब आप जाते हैं तो फ्लू वायरस की जना शॉर्ट्स लगवा के जाते हैं जी। हर हाजी के लिए ये लाजमी, लाजमी है के आप जै ये फ्लू के शॉर्ट्स लगवा के या फ्लू की वैक्सीन लगवा के जाए लेकिन आप ये देखें कि वापसी में सब खांसते चीखते आते हैं हाँ, नहीं अब अभी फ्लू वायरस जो ना एक अफ्रीका से आज ही आ रहा है वहां पर जो वायरस है उसकी वैक्सीन अभी नहीं आई है तो हर साल जे मुख्तलिफ अदिया की कंपनियां जो है ये नई वैक्सीन बनाती है और नया वायरस आ जाता है तो इनका कारोबार तो खूब चमक रहा है लेकिन मरीजों के ऊपर इसका जैना इफेक्ट यही होता है कि बेचारों को वो नया वेरियंट जो है फ्लू वायरस का वो उनको लगता है और वो खांसते और छींकते हुए और बुखार के साथ आते हैं अच्छा आप क्या समझते हैं डॉक्टर साहब के आप जिस तरह से आपने कहा है कि तमाम लोगों को वैक्सीन लगवानी चाहिए और पाकिस्तान में जो सूरत हाल चल रही है जो जो इस वक्त ये एस ओ पीज हैं उस पर पाकिस्तान में तो खैर अमल दरामद नहीं हो रहा दुनिया भर में तो खैर हो रहा है जहाँ पर भी कैनेडा में हम हैं कैनेडा में हमने भी वैक्सीन लगवाई है दोनों वैक्सीन लगवाई है और अलहमदिल्ला कोई ऐसी बात नहीं है ठीक है मुख्तलि मुल्कों में ऐसा हुआ है कि वैक्सीन लगाने के बाद भी लोगों को थोड़े से नुकसान हुए हैं लेकिन जो एस ओ पीज है उसके लिए यहाँ भी कुछ हुकूमत की तरफ से पाबंदियां हैं कि पब्लिक ऐसे जगहों पर जाएंगे तो वहां पर वो अपने मास्क लगाएंगे और चीज़ों का एहतियात करेंगे शॉप्स में जाएंगे तो वहां मास्क लगाएंगे और लोग लगा रहे हैं कोई इस पर सख्ती नहीं है लेकिन पाकिस्तान में इतना कहने के बावजूद भी लोग ना मास्क लगाते हैं ना कुछ और जब फैल जाता है बल्कि बाद लोग तो यहां तक कहते हैं कि जी ऐसी तो वबा है ही नहीं कुछ भी नहीं है ऐसा तो लोगों क्या देंगे? लोगों को को क्या क्या मशवरा देंगे करना चाहिए उसकी मिसाल जो है ना बाद एक मरीज ने मुझे दी कि डॉक्टर साहब अभी आपने इंग्लैंड में फुटबॉल का मैच देखा था मैं कहा यार जबरदस्त पूरा स्टेडियम जैम पैक था किसी के मुंह पे मास्क देखा आपने ये तरक्की तरक्याफ्ता ममालिक में तो अब बाकायदा एक मुहिम चल रही है कि जी ये वैक्सीनेशन और ये फ्लू अपने कोरोना का वायरस जो है ना इसके खिलाफ मुहिम चल रही है ये ये वैक्सीनेशन वगैरह सब शन है और देखें आप इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर तो लोग मुजाहरे कर रहे हैं तरक्की याफ्ता मालिक के अंदर जहाँ लंदन में भी मुजाहरा मुझायर, हुआ है वहाँ पर सब लोगों ने किया है और कई मुल्कों में मुजहरे तो हो रहे हैं लोग सड़कों पर निकल आए हैं कि वैक्सीन नहीं लगानी चाहिए लेकिन नहीं जब ये फुटबॉल मैच में देखें आप कितनी बड़ी तादाद लाखों आदमी वहां हैरत अंगेज तौर पे जो एकदम से जो ये वबा शुरू हुई है जिन ममाल में हजारों लाखों की तादाद में लोग मरे इटली है चाइना है इंडिया है वहाँ से वहाँ पर इतनी है ना अब वहां से इस तरह की अमवाद्लिकेशन की तलाश नहीं आ रही है और वहां पर किसी भी तकरीब के अंदर लोग बगैर मास्क के शरीक हो रहे हैं तो ये इस वजह से भी लोग जो ना कहते हैं कि ये सारी एस ओ पीज और सख्तियां बहरहाल वो मौजूद है आप जब भी किसी बैंक में जाएंगे तो बगैर मास्क के नहीं जाने देगा अंदर पचास फीसद अमले की ठुड्डी के ऊपर मास्क होता है मुंह पे या नाक पे मास्क नहीं होता है उसकी कानून की पाबंदी भी हो गई कि हाँ जी मास्क लगाया हुआ है मुँह पे या नाक पे नहीं है वो तो पे लगाना तो बेकार है भाई इससे बेहतर है ना लगाए आप और कोई बात आप कहना चाहेंगे चाहेंगे हमारे नाजिम को कोई बात बताना ऐसा देखें सबसे पहली चीज तो ये मैंने मैंने जो अपने मरीजों में महसूस की है आ, अभी कोई तकरीबन 25-30 दिन पहले एकदम से एक बहुत ही स्ट्रांग वेव कराची में आई थी जो शुरू के मैंने 15 मरीज देखे उसमें से तकरीबन जैना दस मरीज कोविड पॉजिटिव के सस्पेक्टेड थे बकरीद के फौरन बाद तो खुद मैं भी खौफजदा हुआ जाहिर बात है मेरी मैं जिस एज ग्रुप से ताल्लुक रखता हूँ नहीं हूँ तो, पंद्रह में से दस मरीज बहुत अरसे के बाद ऐसा हुआ जो सस्पेक्टेड कोविड थे अच्छा मोस्टली यंग थे ये वो लोग थे जो मंडियों में जानवरों के लिए खरीदारी करते रहे बाहर घूमते फिरते रहे हुकूमत अगर स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ बंद कर देती है तो इन सब की यूं समझ लें कि तफरी गाहें खुल जाती हैं लोगों की इनकी गैदरिंग शुरू हो जाती हैं तो उसमें इन यंग लोगों के अंदर एकदम से ये कोविड बहुत बर, बहुत बुरी तरह फैला था अच्छा सीवियर बॉडी एक फीवर जिसमें शदी दर्द नजला जुकाम खांसी इनमें से मेजॉरिटी जैना कोई कम्प्लिकेशन में नहीं गई बर वक्त इलाज बर वक्त रोकथाम घर में मजीद लोगों के दरमियान इसको फैलने से रोक लेती है तो मैं जाती तौर तो पर समझता हूँ कि इससे मरीज को अगर मैं बताता हूँ कि जी आप सस्पेक्टेड कोविड के पेशेंट हो तो यकीन माने 50 परसेंट पेशेंट जो ना उनका तो रंग उड़ जाता है लोग यही समझते हैं कि जी अगर हमें कोरोना हुआ तो अब हम नहीं बचेंगे ऐसा नहीं है कॉम्प्लिकेशन में जाने वालों की तादाद जिनको कोरोना होता है बहुत कम है बहुत कम है तो इससे डरने की या खौफजदा होने की जरूरत नहीं है जो जितना ज्यादा डरता और खौफजदा होता है मुझे तो लगता है उसका इम्यून सिस्टम उतना है सप्रेस होता है। सही है, बिल्कुल ऐसी तो के अंदर तो जो जो तो बिल्कुल, बिल्कुल बिल्कुल खुद हालांकि मुझे कोविड हुआ था जारी बात है मरीज से किसी लगा मुझे कोविड हुआ था लेकिन मैं खौफ़दा नहीं था मुझे पता था कि मैं इससे निकला आऊंगा क्योंकि तो मुझे कोई इसके साथ कोई को मॉर्बिडिटी नहीं है कम्प्लिकेशन का मुझे पता है माइल्ड सी खांसी हुई जिसमें में दर्द बुखार वो, वो सारे ना मैं तय कर चुका हूँ तो मैं मरीजों को यही गाइड करता हूँ कि आपको इस बीमारी से डरना नहीं है आप प्रॉपर जो है ना टाइमिंग्स के ऊपर अद्वियात का इस्तेमाल जारी रखें इन शाह बारह पंद्रह दिन के अंदर ये बिल्कुल खत्म हो जाएगा हाँ आप माशरे के अंदर घर के अंदर फैलाने से जो करें इज्तना मेहरबानी घर के अंदर भी मास्क लगा के रखें अब कर वो पहले जो शुरू शुरू में आपको याद होगा शुरू शुरू में आपको याद होगा जब ये कोविड की वबा आई थी जी जी अगर मोहल्ले में किसी को कोरोना हो जाए और वो टेस्ट पॉजिटिव आ जाए तो उसके घर के बाहर पुलिस के पैर बिठा दिया जी जी बिल्कुल और यकीन माने मैंने ऐसा भी देखा है कि उस घर के करीब से लोग नहीं गुजरते खौफ, खौफ एक जमाने में जैसे ताउन की वबा थी कि जी, लोग इस कदर खौफ जदा थे शाफिसल कॉलोनी में पूरा उस घर के बाहर पुलिस वाले बिठा दिए जाते थे गली और घर स्मार्ट लॉकडाउन बंद कर देते थे ऐसा भी हुआ है कि मरीज ने आके मुझसे कहा कि डॉक्टर साहब नजला जुकाम नाक में खुशबू नहीं आ रही है टेस्ट नहीं है मैं कह यार कोविड का टेस्ट कराओ यार नहीं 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 डॉक्टर साहब कोविड का टेस्ट नहीं कराएंगे पकड़ के ले जाएंगे अस्पताल वाले अच्छा यह भी हुआ है कि अस्पताल वालों ने एम्बुलेंस में डाला है और पंद्रह दिन के लिए अस्पताल ले जाके उन्होंने उसको कैद तनाई में डाल दिया है तो आधा तो वो उसी वक्त मर जाता है जब उसको ये पता चलता है कि अभी पुलिस वाले आएंगे मेडिकल का अमला आएगा और उठा के हमें ले जाके अस्पताल में एक कोने में डाल देगा और कोई मिलने नहीं आ सकता हमसे तो ये चीजें अब नहीं है अब नहीं है जो मेडिकल साइंस ने इसके बारे में और चीजें दरियाफ कि इतना ज्यादा आपको खौफजदा होने की जरूरत नहीं है आपको तो जो इतना ज्यादा जिन लोगों ने वैक्सीन लगवा लिए उनके दो, दोनों डोज लिएट हो गई तो उन लोगों के लिए भी लाजमी है कि वो मास्क लगा के रखें और लोगों से छह फुट का फासला रखें लास्ट नहीं है देखें इसलिए मैं कहूंगा कि मैं जैसे दोनों वैक्सीन लगवा चुका हूं लेकिन अगर कोई कोविड का वायरस मेरे अंदर सराहियत करता है तो मुझे जो ना उसकी अलामत या उसकी खराबियां होने के कम इम्कान हैं लेकिन वो वायरस मेरे जिसम में मेरी नाक की सिक्रीशंस में मेरे गले की सिक्रीशंस में 12-15 दिन तो रहेगा ना बिल्कुल। तो मैं में जितने लोगों से मिलूंगा बगैर मास्क के उन लोगों को मैं करता रहूंगा ट्रांसफर तो ट्रांसफर होता रहे, बिल्कुल होता रहेगा रहेगा बिल्कुल तो लहजा जाना जिन्होंने बहुत शुक्रिया आपने हमें इतना दिया और पाकिस्तान में काफी देर हो गई है लेकिन उसके बावजूद को दी मैं समझता हूँ जो आपने गुफगू की है जो चीज़ें बताई हैं इससे लोग फायदा उठाएंगे और जो लोग इस वक्त वो, इस भवन में मुबला है उनके लिए हम दुआ कि अल्लाह ताला उन्हें सेहत और अता फरमाए और बाकी लोगों की हिफाजत फरमाए मैं आई सी आई टी वी कैनडा की जानब से आपका इंतहाई ममू मशहूर हूँ कि आपने अपनी तमाम मसूलियत के बावजूद हमारे नाजरन के लिए वक्त निकाला इन शे किसी प्रोग्राम में किसी और नए मौजू पर किसी और नए शख्सियत के साथ आपसे मुलाकात होगी अपने मेज़बान शुर् नासिर को इजाजत दीजिए अल्लाह अल्लाह